हेलो दोस्तों, नमस्कार। चलिए दोस्तों, हमारे पास आई हुई है बाइक ग्लैमर i3s हीरो का है दोस्तों। इसमें एक प्रॉब्लम था, चैन में आवाज़ आ रहा था कट कट के। दोस्तों इन्होंने दिखाया था मिस्त्री के पास, ठीक नहीं हुआ तो इन्होंने हमारे पास लाया गाड़ी और हमने इसको चेक किया तो इसमें दोस्तों प्रॉब्लम था, चैन कट कट की आवाज़ आ रहा था। तो चलिए दोस्तों, इसमें से आवाज़ कहाँ से आ रहा था हम आपको दिखाएँगे। तो देखिए दोस्तों, ये हमारे पास गाड़ी आई हुई है ग्लैमर हीरो i3s, जो दोस्तों BS6F गाड़ी है। दोस्तों इसमें प्रॉब्लम था, चैन में से कट कट की आवाज़ आ रही थी दोस्तों। चैन भी इसका ठीक है, स्पॉकेट भी ठीक है, उसके बाद भी इसमें आवाज़ आ रहा था दोस्तों। हमने इसका सब चीज़ चेक किया, चलाकर चेक किया तो इसमें चैन का आवाज़ आ रहा था दोस्तों। कट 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 के बराबर आवाज़ आ रही थी, बराबर रोड पे, अच्छी रोड पे आवाज़ आ रहा था दोस्तों। मैंने जब खोल कर चेक किया तो इसका स्पॉकेट जो है दोस्तों, इसका दांता सब टेढ़ी हो चुका है दोस्तों। इसलिए मैंने इसका स्पॉकेट को खोल कर पलट दिया और पलटने के बाद दोस्तों हमने बाइक जब चेक किया तो दोस्तों इसमें कोई आवाज़ नहीं था और हमारा बिल्कुल गाड़ी अच्छी हो गई है दोस्तों। आपके पास जब भी ऐसी दोस्तों समस्या आए तो दोस्तों आप इसको स्पॉकेट को पलट दें, ताकि आपकी बाइक में कोई चैन की समस्या ना रहे दोस्तों। अगर हमारी वीडियो अच्छी लगी तो लाइक, शेयर, कमेंट, सब्सक्राइब कीजिएगा दोस्तों। तो दोस्तों आपके पास जब भी गाड़ी आए, सर्विसिंग गाड़ी का अगर आप किए हैं और उसमें प्रॉब्लम आ जाए, चैन में कट कट की आवाज़ आ जाए दोस्तों, तो उसको स्पॉकेट आप पलट कर ज़रूर चेक करें कि हाँ, स्पॉकेट पलटने के बाद आपकी जो चैन की आवाज़ है दोस्तों वो सही हो रहा है कि नहीं हो रहा है दोस्तों। तो स्पॉकेट आपको चेंज करने से पहले दोस्तों आपको आगे के जो स्पॉकेट होता है दोस्तों उसको पलट कर आप देखिए, आपका आवाज़ ठीक हो जाएगा दोस्तों। क्योंकि मैंने चेक किया दोस्तों, ठीक हो गया। और जब भी ऐसा समस्या है दोस्तों आपको चेक करना चाहिए। चलिए दोस्तों, अगर हमारा वीडियो अच्छी लगे तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब कीजिएगा दोस्तों।